अस्सलाम वालेकुम शहजादे भाइयों, ए मेरा शौक जे ठीक है। अपना शौक भी दसो कैसा जा रहा है। माशाल्लाह बड़ा तगड़ा कबूतर है। अपने शौक के बारे दसो, वीडियो भेजो, हो सके तो अपने चैनल ते अपलोड करांगा। थोड़ा शौक रखूँगा, लोग भी करन थोड़े परिंदियां का शौक। खुश रहो।